हमका खाना है हमका खाना है, हमका खाना है हमका खाना है। अरे बताई बे दो तुमका क्या खाना है? चिकन खाना है हमका खाना है। क्या रे मालिक, अब मिसाला तो लगा चुके हो, उंगली से रगड़ाई काहे कर रहे हो? मालिक पीठ पर मसाज अच्छा कर लेते हो। मालिक पक तो चुके हैं, अब तेल लगाने की क्या जरूरत है? हाय